वेलकम बैक व्यूअर्स। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारी इंफॉर्मेशन वीडियो पफर प्लस सीरम के बारे में है, जो कि कफ सीरम के तौर पर इस्तेमाल होता है। डिटेल में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ लगे बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। आज हम आपसे शेयर करेंगे कफर सीरम के बारे में, इसकी कंपोजिशन, इसके बेनिफिट्स, इसके साइड इफेक्ट्स और इसके यूजेस के बारे में आज हम आपसे शेयर करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसकी कंपोजिशन के बारे में। इसकी कंपोजिशन में आता है आईवी लीफ एक्सट्रैक्ट फार्मूला प्लस मेंथोल, जो कि बहुत ही अच्छा फार्मूला बनता है और उसी के साथ ये अल्कोहल फ्री भी है, यानी कि इसमें अल्कोहल भी इस्तेमाल नहीं हुआ। और उसी के साथ इसका बड़ा बेनिफिट्स ये है कि ये शुगर फ्री भी है, यानी कि डायबिटीज़ के पेशेंट के लिए ये इस्तेमाल किया जा सकता है। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ इसके बेनिफिट्स। इसके बेनिफिट्स में आता है ये म्यूकस कफ के लिए और ड्राई कफ दोनों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, यानी कि बलगमी खांसी और खुशक खांसी दोनों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। सबसे पहले हम म्यूकस कफ के बारे में बात कर लेते हैं, बलगमी खांसी के बारे में। जो कि सिगरेट नोशी करते हैं ज़्यादातर उनमें बलगमी खांसी शुरू होती है। यहाँ के जो छोटे बच्चे होते हैं जो बेकरी की चीज़ें इस्तेमाल करते हैं उनमें म्यूकस कफ यानी बलगमी खांसी का होना होता है। जब सीज़न मौसम चेंज होता है तो तभी से उनमें म्यूकस कफ शुरू हो जाती है। जो कि सिगरेट नोशी करते हैं तो उनकी सांस लेने में दुश्वारी आती है, उनकी छाती बंद रहती है, छाती खरकती है, तो उनके लिए ये सिरप बहुत ही अच्छा है, यानी कि वो ये सिरप इस्तेमाल कर सकते हैं और अपनी बलगमी खांसी से निजात हासिल कर सकते हैं। और उसी के साथ मैं आपको बताता चलूँ ये जो ड्राई कफ है उसके लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। जब सीज़न चेंज होता है तो यानी कि धुंध वगैरह का मौसम शुरू हो जाता है, स्मोक शुरू हो जाती है, तो तब ड्राई कफ का ज़्यादातर अंदेशा होता है। तो ड्राई कफ में भी ये सिरप इस्तेमाल किया जा सकता है। ये मैं आपको बताता चलूँ जो डायबिटीज़ के पेशेंट हैं उनके लिए ये शुगर फ्री सिरप इस्तेमाल किया जा सकता है। उसके बाद मैं आपको बताता चलूँ जो सांस के मरीज़ हैं जिनको दमे का मसला है, मौसम चेंज होने से उनको खांसी आना शुरू हो जाती है, सांस का बंद होना शुरू हो जाता है, तो उनके लिए ये सिरप इस्तेमाल किया जा सकता है और उनसे ये निजात हासिल कर सकते हैं, यानी खांसी का आना, सांस का बंद होना। और अगर आपको बलगम आना शुरू हो जाती है तो उसके लिए भी ये सिरप बहुत ही अच्छा है, यानी कि ये आईवी लीफ एक्सट्रैक्ट फार्मूला है। ये कुदरती एक फार्मूला है जो कि आपको खुशक खांसी और बलगमी खांसी से निजात देता है। अब हम आपको इसके बारे में बताते चलें कि इसकी डोजेज क्या हो सकती है। इसकी डोजेज में आ सकता है कि ये 2 चम्मच सुबह, 2 चम्मच दोपहर और 2 चम्मच शाम को खाना खाने के बाद इस्तेमाल किए जा सकते हैं, जो कि 18 प्लस है, यानी कि 18 साल से अबव उम्र वाले ये सिर्फ 2-2 चम्मच 3 टाइम इस्तेमाल कर सकते हैं। उसी के साथ मैं आपको बताता चलूँ जो 10 साल से कम बच्चे हैं उनके लिए ये 1 चम्मच इस्तेमाल किया जा सकता है, 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच दोपहर और 1 चम्मच शाम को खाना खाने के बाद। उसके बाद मैं आपको बताता चलूँ जो कि इनफाइनाइट हैं यानी कि 2 साल से कम है उनके लिए ये आधा चम्मच सुबह, दोपहर, शाम इस्तेमाल किया जा सकता है, यानी कि उनकी बलगमी खांसी हो या ड्राई कफ हो, खुशक खांसी हो, उसमें ये सिरप इस्तेमाल हो सकता है। इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बात कर लेते हैं। इसके साइड इफ़ेक्ट्स ज़्यादातर नहीं होते क्योंकि ये एक कुदरती अज्जा से बना हुआ सिरप है। इसके मेंथोल होता है जिससे थोड़े से साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, यानी कि आपकी ड्राई स्किन हो सकती है, आपको ज़्यादा प्यास लग सकती है, पेट में दर्द हो सकती है या नोज़िया हो सकता है, चकराव आ सकते हैं, ये इसके साइड इफ़ेक्ट्स में आ सकता है। अगर इसमें से कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स आपको तो ज़ाहिर हो तो अपने डॉक्टर से रजू करें, उसके रिकमेंडेड करदा फार्मूले पर अमल करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें ताकि इससे दूसरों को भी फ़ायदा हासिल हो। खुदा हाफिज़।